गाइस अभी मैं सिखाने वाला हूँ कैसे आप एरोप्लेन बना सकते हो लॉकी क्राफ्ट में। लेट्स गो। पहले ये है मेरा वर्ल्ड। सो पहले आपको एक MLG मार देनी है। अभी आपको ना बहुत ऊंचा आपको करना है। आपकी मर्ज़ी जितना आप ऊंचा करना चाहते हो। तो मैं ना स्पिरिट कंट्रोल्स ऑफ कर देता हूँ। ये कर देते हैं। इतना ऊंचा काफ़ी और कर देते हैं। उसके बाद में आपको इस एक ब्लॉक को छोड़ के ना ये रहा ब्लॉक, इसको तोड़ देना है सबको। मैं ऐसे अभी ये हो चुका। अभी चलो ऊपर। और ये अभी हम पहुंच चुके हैं। उसके बाद में ना जिस डायरेक्शन में आपको चाहिए उस डायरेक्शन में ब्लॉक, जैसे वो मैंने बहुत सारे पहले भी बनाए हैं। इस डायरेक्शन में जा रहा है सामना। इधर लाकर एक ब्लॉक प्लेस करना है। उसके बाद में इधर एक ब्लॉक, उसके बाद इधर एक ब्लॉक और इधर एक ब्लॉक, एक ट्री बनाना है। उसके बाद में आपको लेना है एक ऑब्जर्वर। आपको ये इस वाले ऑप्शन पे जाके ये ऑब्जर्वर लिखा हुआ होगा, इस वाले बटन, इस वाले पर क्लिक करना है। उसके बाद में ये ऐसे ऐसे। उसके बाद में नॉर्मल पिस्टन, ना नहीं ओनली पिस्टन, ठीक है, नॉट स्टिकी पिस्टन। बाद में स्टिकी पिस्टन की यूज़ है। उसके बाद में ये दो इधर दो, तो इधर भी दो स्लाइम ब्लॉक्स लगाने हैं। उसके बाद में एक बार ले लेना है ऑब्जर्वर, लगाना है इधर। उसके बाद में लेना है स्टिकी पिस्टन, नॉट पिस्टन, अभी स्टिकी पिस्टन। उसके बाद में आपका रेडी है। थोड़े डेकोरेशन करना है, अगर आप कर लीजिएगा। अगर आपको नहीं करना नॉट प्रॉब्लम। अगर आपको फ्यूज बनाना है तो इस ब्लॉक पर 1 2 3 ओके। और आपको जो स्टेयर्स अच्छे लगे आप लगा सकते हो या फिर और कुछ। उसके बाद में इस वाले को ब्रेक करना है, तो ये स्टार्ट हो जाएगा। और इसको ना और कभी ना ये इन ब्लॉक्स को काम कभी नहीं करता। सो आपको ऑरेट वे बनाना, तो आप ये वे मत करना, क्योंकि मैं गलती से मैं भूल गया था। ऐसा नहीं करना, बनाना है। तो ये वापस सेम करना इधर। उसके बाद में ना पिस्टन है। उसके बाद में ऑब्जर्वर लगाना, ऑब्जर्वर। उसके बाद में नॉर्मल पिस्टन। उसके बाद ये दोनों लग जाए ना, उसके बाद में आपको ये 3 ब्लॉक्स कर देना। उसके बाद में ये ऐसा। और अभी एक ऑब्जर्वर, स्टिकी पिस्टन, और अभी करते हैं इधर लगा देते हैं।
ऐसा नहीं, ये डाउनवर्ड्स होना चाहिए। हाँ परफेक्ट। ये भी हो डाउनवर्ड्स होना चाहिए, बट याद रखना ओनली स्लाइम से करना। और ब्लॉक करोगे तो ये ऐसे ही रुक जाएगा, ये आगे नहीं जाएगा। ये ब्लॉक्स एक की जगह पर ये सिस्टम तो चला जाएगा, पर ये नहीं जाएगा। ये आपने जो विंग्स बनाए आपको, इसलिए विंग्स आपको स्लाइम से भी बनाए हुए हैं। उसके बाद में ये बैक का आपके ऊपर फुल डिपेंडेंट है। मैं तो ऐसे बनाता हूँ सारे इसको पंचू ऐसा नहीं, आपकी मर्जी, मैं तो अपना डिज़ाइन करता हूँ। अभी हमारा रेडी टू गो है, फुल्ली रेडी। अभी हम चलाने वाले हैं। Let's go. And the moment of truth, when truth ब्रेक करना, वापस लगाना। ये चलते रहेगा। अगर आपको बिलीव नहीं होगा तो देखो आगे जा रहा है, पर स्टिल नहीं बिलीव हो रहा। मैं इधर हूँ ना, ये आ जाएगा, देख लेना। देखो मैं कुछ नहीं टच कर रहा। अरे इन पे कैसे देखो आ गया वापस। देखो बूम चिकी चिकी बूम बूम। ये थोड़ा लैगी है ना, तो ये स्टेयर्स ऐसे खतर होंगे। बूम चिकी बहुत लंबी वीडियो हो चुकी है, 7 मिनट की। ये पिस्टन देखने में आप कोई भी नहीं, ये बस ये पिस्टन को बंद कर दीजिएगा, ओके। इसके बाद में अगर आपको लैंड करना हो तो मैं तो प्रो प्लेयर हूँ, मुझे कोई डरने की बात नहीं है। और गाइस MLG भी करके दिखाता हूँ, मुझे सब MLGs आती है। आई एम ए प्रो MLG, मैं हूँ MLG प्रो। वर्ल्ड हाइट लिमिट से करता हूँ। ये है वर्ल्ड लॉकी क्राफ्ट का हाइट लिमिट। किधर है? अगर आपको नहीं बिलीव हो रहा, ये देखो ब्लॉक नहीं प्लेस कर सकते, ये देख लो क्या आ रहा है। सो लेट्स गेट पहले फर्स्ट स्पिरिट कंट्रोल्स के साथ, उसके बाद में विदाउट स्पिरिट कंट्रोल्स के साथ। एयरप्लेन बनेगा गलती स्पिरिट कंट्रोल्स तो इजी है, और ये तो ज़बरदस्त था। और अभी कहेंगे कि ये इजी है, ये तो स्पिरिट कंट्रोल्स। रुक जा गाइस, मुझे कमेंट्स में बताइए आपको स्पिरिट कंट्रोल्स वाला अच्छा लगता है या फिर विदाउट स्पिरिट कंट्रोल्स। मुझे तो स्पिरिट कंट्रोल्स वाला बहुत पसंद है। MLG में भी अच्छा है, बिल्डिंग ब्लॉक्स में भी सुपर्ब। कोई बड़ा अगर स्ट्रक्चर बनाना है एकदम अमेजिंग। स्पिरिट कंट्रोल्स ऑफ ये गेम। सो किधर रखूं भाई? इधर धीरे धीरे समझ। और अभी विदाउट स्पिरिट कंट्रोल्स मुझे बहुत डर लगता है। विदाउट स्पिरिट कंट्रोल्स बहुत डिफिकल्ट है, पर करेंगे, ज़रूर करेंगे, देख लो। लेट्स गो ब्रो।
आई एम अ प्रो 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 प्रो